और अभी अश्वगंधा का चूर्ण, जैसे गले में भी प्रॉब्लम है, खांसी भी आ रही है, कंटिन्यू आ रही है, तो उसके लिए एक छोटा सा बिल्कुल आसान सा उपाय है कि आपको अश्वगंधा का मूल का जो चूर्ण आता है, या तो आप वो लीजिए 10 ग्राम, या फिर आप जो अश्वगंधा की जो मूल आती है, जो आप फ्रेश अगर अश्वगंधा आपके यहाँ पे अवेलेबल है, तो उसकी थोड़ी सी आप जड़ निकाल के, उसको इतनी सी जड़ निकाल के आप उसको भी 10 ग्राम मिश्री डाल के पानी में उबालिए, 400 ग्राम पानी में उबालिए, और जब 50 ग्राम रह जाए, यानी 1/8 मतलब उसका 8वां भाग रह जाए पानी का, तो उस वाले काढ़े को आप पीजिए, तो आपके गले की और खांसी वाली प्रॉब्लम भी चली जाएगी। और इसके अलावा आप